अरे ये मुर्गा तो नीचे गिरने वाला है, जल्दी से इसे दुबका लेता हूँ, किसी को पता भी नहीं चलेगा। एक काम करता हूँ, यहाँ पे 10 रुपए गिरा देता हूँ, इस लड़की को पता भी नहीं चलेगा कि इसका मैंने पागल बना दिया। अरे भाई साहब, क्या आपने मेरा मुर्गा देखा है क्या? वो इतना बड़ा था। अरे ये पैसे किसके गिरे हुए हैं? चलो यहाँ से उठा के भाग जाती है। चलो जल्दी से घर जाके मुर्गा पार्टी करूंगा। अरे ये क्या, ये रास्ते में मुर्गा किसका गिर गया? चलो जल्दी से इसे अपनी टोकरी में डाल लेती हूँ, किसी को पता भी नहीं चलेगा। अरे ये लड़का तो इधर ही आ रहा है, जल्दी से इसको दुबका लेती हूँ और यहाँ से चली जाती हूँ। ये आज तो दबा के पार्टी होगी।